अगर आप अपने हैंड फ्री से तंग आ चुके हैं, कभी आपके हैंड फ्री का माइक काम नहीं करता, कभी आपके हैंड फ्री का एक स्पीकर काम नहीं करता, तो मुख्तलिफ किस्म की प्रॉब्लम आपको फेस आती हैं, आप हैंड फ्री को चेंज करके थक चुके हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो व्यूवर्स, आज मैं आपसे बात करूंगा HP इन एयर हेडसेट 150 की। तो आज मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा और इसको देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं इसको सबसे पहले ओपन कर लेता हूं। तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये इसके अंदर सारा इसका मैनुअल है, इसकी इन्फॉर्मेशन है। तो अगर आप चाहें तो इसको रीड कर सकते हैं, वैसे आपको इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तकरीबन फर्स्ट टाइम मैंने ऐसा देखा है कि किसी के अंदर इतने ज़्यादा मैनुअल हों। इतने ज़्यादा मैनुअल तो मोबाइल के अंदर भी नहीं होते। तो चलिए देखते हैं। ये इसके एक्स्ट्रा एयर कवर है। तो व्यूअर्स, ये आप लोग देख सकते हैं, इसकी वायर जो है वो गोल नहीं है, इसको चौड़ी बनाया गया है। इसका आपको ये बेनिफिट है कि आपकी वायर जो है हैंड फ्री, वो आप उसमें उलझेगी नहीं, तो आपको इसको सीधा करने में टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। और अगर मैं बात करूँ तो ये इसके जो एयर हैं ये आईफोन की कॉपी किए गए हैं। ये आईफोन से इंस्पायर होकर उसी तरह का डिज़ाइन बनाया गया है। और ये आप साथ में देख सकते, ये फ्लेक्सिबिलिटी स्टैंड है जो आपके कान के साथ एडजस्ट हो जाएगा और हैंड फ्री जो है आपके कान से नहीं निकलेगी। और अगर आपके कान छोटे हैं या आपको ये डिज़ाइन पसंद नहीं है तो आप इसके ये एयर कवर चेंज कर सकते हैं। तो अब अगर मैं इसके बाद बात करूं तो मैं इसको ओपन कर लेता हूं। तो ये आप देख सकते हैं, HP का स्टिकर भी लगा हुआ है। ये अगर मैं इसकी जैक की बात करूं तो ये ना ही स्ट्रेट है और ये तकरीबन यहाँ से मैं देखूँ तो बहुत ही स्ट्रांग बना हुआ है। तो व्यूवर्स, ये इसका माइक है और ये साथ में इसका ऑन ऑफ बटन है। अगर आपको कोई कॉल आए तो आप ये बटन को दबाकर कॉल को रिसीव कर सकते हैं और दोबारा इसी बटन को पुश करके कॉल को एंड कर सकते हैं। तो व्यूवर्स, आप देख सकते हैं, ये एयर के साथ माइक बिल्कुल जो है वो बहुत ही कम फासला है, ताकि आप बात करते रहें तो आपको जो माइक है वो मुंह के सामने ना करना पड़े। तो मैंने इसको ऑलरेडी टेस्ट किया है, इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और आप इसको सैमसंग और आईफोन के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, आपको किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसकी वायर की बात करो तो ये देखें, वायर इसकी बहुत ही स्ट्रांग है। तो अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। तो अगर आपका इस वीडियो से मुतल्लिक़ कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।